आज जिस गाड़ी पे हम काम कर रहे हैं सुजुकी सियाज है, ठीक है। इस गाड़ी के अंदर मसला क्या था, आप देख रहे होंगे कि काफ़ी चीज़ें खुली हुई हैं। इसकी टाइमिंग भी खुला है, ऊपर से टैपट वगैरह, इनटेक वगैरह भी खुला हुआ है, सारी चीज़ें। ये थ्रोटल वगैरह का हिस्सा भी सारा खोला हुआ है हमने। तो ये किस वजह से खोला है, इसमें प्रॉब्लम क्या आ रही थी, ये सारी चीज़ें आपसे डिस्कस करते हैं। तो जितने भी भाई देखने वाले हैं वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अभी मैं आपको जो चीज़ें बताने वाला हूँ ये ज़्यादातर बहुत कम आती हैं, ये आवाज़ें बहुत ही कम चीज़ें आवाज़ करती हैं। जो ये जो गाड़ियाँ आ रही हैं अभी लेटेस्ट मॉडल जितने भी आ रहे हैं, इनके अंदर ये मसला बहुत कम आता है देखने को, ठीक है। तो इसमें इशू क्या आ रहा था, इसमें इशू ये आ रहा था कि इसकी टाइमिंग चेंज होती है, टाइमिंग चेंज गरारी जो होती है उसके अंदर से आवाज़ आ रही है। वो भी अभी मैं आपको दिखाता हूँ, सारी चीज़ें वो भी चेक करवाता हूँ। और उसके अलावा इसकी जो टाइमिंग गरारी है कौन कौन सी ख़राब है, इसमें इशू क्या आता है, क्या चीज़ ख़राब है, इसमें टाइमिंग चेंज ख़राब है या फिर इसके साइड रोकड़ पट्टियाँ लगी होती हैं वो ख़राब हैं। इनमें से वो सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करता हूँ मैं और आपको दिखाता भी हूँ। अभी खोला क्या हुआ है, इनटेक इस साइड से खुला हुआ है, सारा इनटेक खोला हुआ है। और उसके बाद इसका टाइमिंग प्लेट खोली हुई है, टाइमिंग सारा खोल के रखा हुआ है बाहर। और ऊपर से टैपट वगैरह, ये सामने ये टैपट हैं इसके। दूसरी गाड़ियों में एडजस्टेबल होते हैं, ये एडजस्टेबल नहीं है, ये दूसरे टैपट है, ठीक है। उसके बाद ये मैं आपको अभी चेक करवा रहा हूँ इसकी केम वगैरह, केम जिसकी वजह से हमने ये सारी चीज़ें खोली हुई हैं। ये इसकी रोकड़ पट्टियाँ जो साइडों पे टाइमिंग चेन के साथ लगी होती हैं, ये वो वाली रोकड़ पट्टियाँ हैं इसकी। एक ये और दूसरी ये पड़ी हुई है, एक ये है, ठीक है। ये सारी चीज़ें हैं। और इसमें आवाज़ जो आ रही है वो मैं आपको एडजस्टर भी इसका चेक करवाता हूँ। ये एडजस्टर इसका आ गया, ये टाइमिंग एडजस्टर है इसका, ठीक है। और ये टाइमिंग चेन पड़ी हुई है इसके अंदर, टाइमिंग चेन और टाइमिंग एडजस्टर, ये सारी चीज़ें, ठीक है। मेन जो इशू आ रहा था जिस चीज़ का, वो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ये जो मेन इशू आ रहा था ये है, ऑटो एडजस्टेड होता है टाइमिंग चेन को, जो ये चेन पड़ी हुई है इसको ऑटो एडजस्ट करता होता है, ये वाला टाइमिंग एडजस्टेड होता है, ठीक है। तो इसके अंदर ये क्या है कि ये स्लिप मार जाता है, ठीक है। जब इसको दबाते हैं इसके ऊपर ज़ोर आता है तो ये स्लिप मार जाता है, जिसकी वजह से चेन लूज़ हो जाता है। चेन लूज़ होने की वजह से जिस तरह बाहर वाली फ़ैन बेल्ट हमारी आवाज़ करती होती है बाज़ का, तो उसी तरह ये टाइमिंग चेन लोहे वाली है तो लोहे की आवाज़ निकालती है, ठीक है। तो इसमें काफ़ी प्रॉब्लम आ रही थी। इसके बाद इसका जो मेन और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, इसमें ये जो पुली है, ये जो आप पुली देख रहे हो, ये पुली बिल्कुल नॉर्मल पुली नहीं है। इसमें क्लच होता है, ये अपने आप क्लच एडवांस रिटायर गाड़ी को करती है, ये जो पुली लगी होती है, ठीक है। इसके साथ एक केम शाफ्ट प्रेशर सेंसर जो लगा होता है, वो मैंने वीडियो भी अपलोड की है पिछले दिनों एक गाड़ी का, उस सेंसर के ऊपर शॉर्ट वीडियो में मैंने अपलोड की थी, आप जाके चैनल पे देख भी सकते हैं उसको। और उसके बाद इसमें और क्या था, ये जो चीज़ें मैंने आपको दिखा दी। अभी हम जो चीज़ें चेंज कर रहे हैं, इसकी टाइमिंग चेन और इसका जो टाइमिंग एडजस्टर है, ऑटो चेन एडजस्टर जो होता है। और उसके बाद चेन लूज़ चलने की वजह से ये रोकड़ पट्टियाँ जो होती हैं, रोकड़ पट्टियाँ अंदर से ये दागी हो गई है, इनके अंदर ना मतलब कि लाइनिंग आ गई है, इसकी वजह से, इसीलिए ये भी साथ ही चेंज कर रहे हैं, वरना तो हमारा सिर्फ एडजस्टर चेंज करने से मसला हल हो जाना था। ये जो है ये सारी हम चेंज कर रहे हैं। तो अभी हमने जो बाकी ये इनटेक वगैरह भी खोला हुआ है, ये इनटेक वगैरह और थ्रोटल बॉडी जो खोली हुई है, ये इस वजह से खोली है कि चलो साथ ही सर्विस हो जाएगी, जनरल ट्यूनिंग भी हो जाएगी और सारी चीज़ें ये साथ साथ हो जाएंगी। इनटेक को भी अंदर से अच्छे तरीके से क्लीन किया है, ये थ्रोटल बॉडी को भी आप देख सकते हैं अच्छे तरीके से क्लीन कर दिया हुआ है, ये सारी अंदर बाइट से अच्छे तरीके से क्लीन हो चुकी हुई है। और उसके अलावा इनटेक मैनिफोल्ड जो है अंदर वाली साइड से मैंने अच्छे तरीके से धो दी है। अंदर वाली साइड आप देखें, वो सामने वाली साइड, अभी इसको पानी मारा है, पानी मारने के बाद अभी कपड़ा इसको लगाना है, कपड़ा लगा के इसको अच्छे जैसे खुश करना है। ये अंदर वाली साइड ये देखें, ये सारी नज़र आ रही होंगी आपको, ठीक है। इसी तरह सारा अच्छे तरीके से इसकी भी सर्विस हो गई है। बाकी का जो सामान है इसका
टाइमिंग चेन वगैरह टाइमिंग और ये भी मैंने आपको दिखा दी है, बता भी दी है। और अभी बाकी का जो सामान है वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। इस जगह पे ये इसका चैम्बर वगैरह धो रहे हैं, इसको अभी धो रहे हैं ये सामान। वो आपके सामने टाइमिंग प्लेट, इसकी 2 प्लेट धो रहे हैं, टाइमिंग प्लेट धोएंगे और उसके बाद जो इसके अभी इसको अच्छे तरीके से धो लेंगे, तो धो के सर्विस करके फिर लगाएंगे। उसके लिए हमें ये सारी चीज़ें खोलनी पड़ती है। ये नीचे वाला एक बहुत ही पहाड़ ये आपको नज़र आ रहा होगा, अंदर जाली नुमा ये होती है चैम्बर की जाली, जो ऑयल को फ़िल्टर करके ऊपर भेजती है। ठीक है, इस साइड से भी आपको चेक नज़र आ रहा होगा। अभी गंदी है, अंदर से क्लीन करनी है। अभी सामान धो रहे हैं इसका। ये इसका जो मैं आपको बता रहा था, दिखा रहा था, जो केम शॉट पोजीशन प्रेशर सेंसर जो होता है ये इसके साथ लगा होता है। ठीक है, इसका कनेक्शन यहाँ से, ये देखें यहाँ से ये ऑयल लेता है। ठीक है, इस जगह से। तो ये सारी चीज़ें साथ मैंने आपको दिखा दी हैं। तो जितने भी भाई देखने वाले चाहने वाले सब चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना। सुजुकी सियाज गाड़ी है। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। तो तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।